Okay, so today this is the revision section of the class Python, and in which we will see how to use a string in function. All right, okay, see. So let's get started. First of all, I want to discuss a few things regarding the string. A string is basically, just a string is a mutable. Okay? A string is immutable. A string is immutable means the string cannot be changed. Yes, sir. Just one second, please. Just one second. See, this is basically the ideally. Before starting the functions related to the string, I want to clear the few things. I want to clear the few things, how to store the string. Okay. In this manner, we can store the string. Okay? Print n. This is a string. A string means anything is coming in the double inverted commas will be treated as a string. Clear? ये किस string? अब अगर सारे characters को आपको अलग अलग करना, suppose you want to extract all the character, then for I in n and print I like that. Means all the characters are extracting and printing. Okay, one by one. One more variation is there for I in n. And print I comma end is equal to just like this. Now the string will print, means each and every character will print with one space like that. Clear? Clear to all of you? Okay. Yes, sir. Suppose we want to find out the length of the string, then there is a common function to find out the length. This length function is a very common function. It can be applied with list, it can be applied with tuple, it can be applied with a string. Okay, simply, what is the definition of length? Number of character is stored in particular variable is called length. So how many characters are there? 3, 6, 9, 11. If you will print the L, then definitely you will get the 11. All right. Okay, why string is immutable? Immutable का मतलब होता है जो चीज ना चेंज हो. Okay, जैसे for example, suppose I just print n. Now you can see that information is printing. Okay, अगर हम print करते हैं n of 0, then what will happen? Sir, I will print. Okay, I will print. Yes, sir. Zero index पे जीरो इंडेक्स पे आई है बट कैन वी स्टोर एन ऑफ जीरो इज इक्वल टू एक्स? नॉट पॉसिबल. स्ट्रिंग अगर एक बार डिफाइन हो गई तो डिफाइन होने के बाद उसमें किसी भी तरह के मॉडिफिकेशन, किसी भी तरह के अमेंडमेंट्स, किसी भी तरह का चेंज पॉसिबल नहीं है. ओके, जबकि लिस्ट में इस तरह के चेंजेस पॉसिबल हैं बट स्ट्रिंग में पॉसिबल नहीं. आर यू गेटिंग माई पॉइंट? ओके, सी, एस टी आर ऑब्जेक्ट डज नॉट सपोर्ट द आइटम असाइनमेंट. यानी कि आप स्ट्रिंग को एक बार डिफाइन करने के बाद उसमें चेंज नहीं कर सकते. क्लियर? दिस इज क्लियर टू ऑल ऑफ यू? जस्ट वन सेकेंड. एल एस टी इज इक्वल टू, सपोज हमने स्टोर करा यहां पर I N F O and I am printing LST. Now you can see that this is basically a list. List ke andar modification possible hai because it is mutable. Yes, sir. Ab agar aap print karte hain LST, then XNFO will be print.
आर यू गेटिंग माई पॉइंट? ये सब चीजें अगर आप देन यू विल बी इन कॉन्फिडेंट इन फंक्शंस. ओके नाउ जस्ट आई एम क्लोजिंग दिस एंड अगेन आई एम ओपनिंग आइडियली इन अ फ्रेश स्क्रीन. ओके नाउ एन इज इक्वल टू ऑक्सफोर्ड. ओके एंड प्रिंट वेरी इंपॉर्टेंट पॉइंट आई एम गोइंग टू डिस्कस. Okay, see, Oxford is printing. Suppose you want to change any character, but direct change is not possible with the string, as you know that. Direct changing is not possible with the string. Understand? Direct changing possible? Nahin. So, agar aapko change karna hai, then this string will be converted into the list. Aap is string ko list mein convert karke tab changes kar sakte. How? LST is equal to One constructor list is available. It is used to convert, very important point, it is used to convert any string into the list. यानी कि n में आप नहीं सुन रहे हैं फिर से बताइए. n में आपके पास ऑक्सफोर्ड था या नहीं था? n में आपके पास ऑक्सफोर्ड था. It is in the form of string. Yes sir. Oxford is in the form of a string. Yes, sir. Clear? Okay, 1 minute, please. I am writing. Here, Oxford is in the form of a string. Right? Correct? Okay? Changes is not possible with a string. Right or wrong? Yes, sir. Is not possible with the string. Suppose we want to change, then we have to convert into list. Yes. Because list is mutable, but a string is immutable. Okay? Mutable. So how to convert? Convert karne ke liye, there is a list constructor available. Okay, there is a list constructor is available. ठीक है? यहाँ पर देखो मैंने use किया है ना? ओके ये मैंने यूज किया. इससे क्या होगा कि n जो स्ट्रिंग है वो लिस्ट में कन्वर्ट होके एलएसटी में आ जाएगी. आर यू गेटिंग माई पॉइंट? यानी n जो आपके ऑक्सफोर्ड था स्ट्रिंग फॉर्मेट में वो लिस्ट में कन्वर्ट होके एलएसटी में आ जाएगा. अब अगर हम प्रिंट करते हैं एलएसटी देन इट इज अ ऑक्सफोर्ड in the form of list, but this Oxford is in the form of a string and this Oxford is in the form of list. Are you getting this point? Yes sir. Please clear all of you. Yes sir. Okay, very good. So what we are doing, we are just converting the string into a list. Okay, we are just converting the string into a list. Ab dekho, बहुत ध्यान से देखना. अब एलएसटी ओ इज इक्वल टू जीरो इज इक्वल टू सपोज आई हैव गिवन जेड. नाउ इट इज पॉसिबल टू चेंज. क्लियर? यस सर. ओके ऑल राइट. तो अगर किसी स्ट्रिंग को आपको चेंज करना है तो डायरेक्ट चेंजेस इज नॉट पॉसिबल. यू हैव टू कन्वर्ट इनटू द लिस्ट. Then list may changes possible hain due to immutable nature of. Okay, so some are mutable and some are immutable. Okay, so maine yahan par likha hai because list is mutable and string is immutable. Point to be noted. Okay, clear? Okay, now I am just going to create a function.
One second, please. I want to clear all this drawing. And if you have any problem, you can ask the question. So directly I'm going to the question part. So in the D drive, I have created the Python. Sir, हम लोग function में string को list में convert करेंगे. नहीं नहीं हम direct अगर जरूरत पड़ेगी modification में तो करेंगे. Otherwise जरूरत नहीं पड़ेगी. क्योंकि function अगर हम चाहे अगर function बना के string को list में कर सकते हैं. कर सकते हैं. ठीक है. देखो user defined function और function दो तरह के हमने बनाए. तो demo one and demo two हम already बना चुके हैं. आज हम बनाएंगे यहां पर एक नया डेमो स्ट्रिंग. रिवीजन क्लास में जो रिवीजन क्लासेस होती हैं उनमें आपको बहुत ज्यादा कॉन्फिडेंट में रहना होता है कि यू कैन आस्क द क्वेश्चन. यहां आप बिल्कुल फ्री हैं, कुछ भी आप पूछ सकते हैं. इनफैक्ट अगर आपके फंक्शन के बाद यू हैव सम डाउट विद द फॉर इफ तो आप पूछ सकते हैं. आई एम जस्ट ओपनिंग. Okay, one minute, please. Cancel, just have some patience. One minute, please. Okay. Now, first of all, we have to define a function. Define a function process accepting one string and print. How many capital and small letters are there? Question is clear to all of you. हमें एक string accept करनी है. We want to accept a string and we have to count how many capital and small letters are there. For example, this is a string. Can you please tell how many capital and small letters are there? Two capital and four small. ये question हम करने जा रहे. Okay? And the and the function will be non-returnable. Done? Okay, non-returnable function होगा. Plus इसको back कर लेते हैं. ठीक है. Now this is basically the details of the function. So how to create the function def? 99% in the question, the function name and a complete signature will be the complete signature will be given in the question. What do you mean by signature? Name of the function and the parameterized section. And also the detail of the function is returnable and non-returnable. STR. Clear? Now, we have to extract all the character. So how to extract all the character? We have the two ways. We have the two ways to extract the character from the string. Number one, either we can use the for in loop. Number two, we can use the range data type with the for. So I'm just using the for in. It is convenient for I in str. Clear? Ab I mein ek ek character extract ho ke aayega. One second, please. We have to take a two counter variable. Cap is equal to zero and SML is equal to zero. If you have any problem, please ask the question. Okay. You know the capital alphabets and the small alphabets. I'm coming to the theoretical section. This is my theoretical section. Okay. So this is the revision class of the Python with how the string is passed. Okay, fine. Capital A to capital Z, small a to small z. If any character is, if any character lies between capital A to capital Z, अगर कोई कैरेक्टर कैपिटल ए से कैपिटल जेड के बीच में लाई कर रहा है तो वो कैपिटल होगा. सही है सर? नो. यस सर. इफ एनी कैरेक्टर इज लाइज
between small a to small z, it will be definitely small. Clear? Yes, sir. And this is my logic actually. This is my logic. If any character is between coming between 0 to 9, ये इस क्वेश्चन का पार्ट नहीं है लेकिन यहां डिस्कस कर लेते हैं. इफ एनी कैर इज लाइज बिटवीन 0 टू 9, इट विल बी डिजिट. इट विल बी डिजिट. ऑल राइट. नाउ जस्ट कमिंग बैक, इफ आई ग्रेटर देन इक्वल टू कैपिटल ए एंड I less than equal to capital Z, तो वो क्या होगा? Capital. Then CAP is equal to CAP plus 1. If I is greater than equal to small a and I less than equal to small z, okay. तो वो क्या होगा? स्मॉल होगा. स्मॉल सही है सर. नो. ओके. नाउ वी हैव टू प्रिंट टोटल नंबर ऑफ कैपिटल लेटर्स कॉमा सीएपी एंड टोटल नंबर ऑफ स्मॉल लेटर्स कॉमा एसएमएल. क्लियर. Now my program is prepared. Only we have to call this function by providing some parameter. And that parameter. Sir, 30 seconds more. I have to write it. 1 minute, please. Parameter always provided by user as input. Parameter जो होते हैं, अगर हम जनरलाइजेशन की बात करें तो पैरामीटर हमको यूजर देता है. यूजर हमको पैरामीटर देता है इनपुट करके. तो हम यूजर से पैरामीटर्स इनपुट करके मांगते हैं. ओके. जस्ट फॉर अ सेकंड प्लीज, आई एम जस्ट स्टॉपिंग. किसी नाउ आई एम टेकिंग द इनपुट फ्रॉम द यूजर. एन इज इक्वल टू इनपुट इंटर स्ट्रिंग. मोस्ट आर यू ऑल लिसनिंग? ओके. Am I audible to all of you? जब हम स्ट्रिंग का इनपुट लेते हैं, whenever we take the input of a string, there is no need to take the int in bracket. हाँ, आप लोग ऐसा लिखते थे ना, int in bracket लिखते थे ना, तो ये typecasting आपको स्ट्रिंग में करने की जरूरत नहीं होती. क्लियर. स्ट्रिंग का मतलब है कि हमें स्ट्रिंग ही चाहिए. वी डोंट वॉन्ट टू कन्वर्ट इन टू द इंटीजर. It is clear to all of you? Yes, sir. Yes, sir. Process में हमने n को pass कर दिया. My question is prepared. I am just saving table. Okay? अब हम इसको execute करेंगे. तो execute करने के लिए we have to move in the DOS mode, then D drive, then CD, Python program folder. Then CD function, and just I am clearing the screen, and dir is used to show the list how many files are presently existing in the functions directory. Demo string is here. Someone is asking the question. Sir, 9 p.m. my English class. Okay. See, demo string. तो Python demo string py. My program is asking the string. So I have given Python program. How many capital and small letters are there? Can you please count? Six capitals. Answer is correct or wrong? That's correct. Any problem? Right, sir. Okay. Janvi, it is clear to all of you? Janvi, clear? Yes, sir. Now,
should I explain this function anywhere? If any character is coming between capital A to capital Z, definitely that character will be capital. So I'm just increasing the counter variable cap. If any character is coming between the small a to small z, then definitely that character will be small. Now, after sending my statement, the students are joining basically. Okay. So I'm basically telling one statement for the new students who have joined. I'm just discussing the strings with the function. So I've created one function actually. This function is accepting the string and counting how many capital and small letters are there. If any character is coming between the capital A to capital Z, then I am increasing the CAP. CAP is equal to CAP plus 1. If any character is coming between the small a to small z, then I am increasing the another counter variable SML. SML is equal to SML plus 1. Then after the loop, I am just printing the value of CAP and SML. Now I am just saving and running again. So for running the Python demostring.py. Hello, how are... Okay. So hello, how... So how many capital and small letters are there? The 5 are capital and 6 are small. And 6 are small. Important. Sir, last two lines are left of coding, please. Now, 1 minute, yeah. Now, one important point is there. A space is not counting. Now, you can see that. A space is not counting. Because the space is neither a capital or nor a small letter. Okay. Clear? I'm just copying this program and sending in your group. Clear? Okay. Now suppose I want to include one more line. I want to count digits also. Then what we have to do? First of all, what we have to do? One more counter variable. One more. Very good. Very good. Excellent. Digit is equal to 0. And here if I greater than equal to 0 and I less than equal to 9. Understand? And digit is equal to digit plus 1. And one more statement accordingly, I have to add total number of digits are comma digit. Understand? Whenever you do some changes in the program, so first of all, you have to save your program, or you can use the save all, no problem, both are same here, and just minimize it. And aapko dubara type karne ki zarurat nahi, just use a top arrow key, you will get a statement python demostring.py. My roll number is 1, 2, 3, 4. Now how many capital, small and digits are there? You can accordingly find out. Clear? Yes, sir. Yes, sir. Absolutely correct. Now, just moving to the next question. Today we are seeing the string in the calibration of function. Next function. इसी में हम लोग next function बना लेते हैं. Or we can take a new file, no problem. ये एक अच्छा program है, तो I don't want to disturb it. Demostring 2. या हम यहां पर ले लेते हैं word count.py. I am just going to count the number of words stored in a string. Suppose I am just moving to the theoretical section. Okay, हमने यहां पर लिखा. I am just writing. Okay. Hello.
student, what are you doing? How many words are there? Can you please confirm? How many words are there? One word, two word, three word, four word. Six, sir. Six. हम कैसे find out करें how many words are there? ये जो बीच बीच में spaces होते हैं ना, इन spaces से हमेशा एक ज्यादा word होता है. Number of words always increased one by space. जितने भी स्पेस होते हैं उससे एक ज्यादा वर्ड होता है कहीं पर भी. सपोज हमने यहां लिखा डू इट, हाउ मेनी स्पेस आर देयर? अ सिंगल स्पेस इज देयर, देन देयर विल बी टू वर्ड्स. ओके, अंडरस्टैंड? ओके, वी आर लर्निंग पाइथन. हाउ मेनी स्पेस आर देयर? वन स्पेस, sir, three space, and then definitely if there are the three space, then number of words will be four. Clear? So before writing the program, we have to clarify the logic. Then we move to the program. So my logic is clarified. Now I can move towards the program. One second, please. Word count. Okay. So I'm just writing a function. Define a function word count with one string parameter and count total number of words and written. मेरा जो पहला फंक्शन था डेमो स्ट्रिंग, वो कोई भी वैल्यू रिटर्न नहीं कर रहा था क्योंकि इसमें लिखा था द फंक्शन विल बी नॉन रिटर्नेबल. बट दिस फंक्शन इज रिटर्नेबल, तो हमें इसको रिटर्नेबल के अकॉर्डिंग बनाना होगा. एंड यू नो दैट वेरी वेल, द फंक्शंस आर रिटर्नेबल एंड नॉन रिटर्नेबल. वर्ड काउंट एसटीआर, क्लियर? And we need a counter variable c is equal to 0. बहुत ध्यान से समझना. For I in str, this is basically used for extracting all the characters. If I double equal to space, because we are going to count the number of space, तो space के लिए single inverted comma, then you have to give a one space bar, then single inverted comma close, and c is equal to c plus 1. Okay, very very easy program, and just we are returning return c plus 1. क्योंकि अगर हम c return कर देंगे तो c में number of spaces हैं, and number of spaces को जब हम एक increase करते हैं तब word बनता है. Are you all with me? Okay, here I am just taking enter a string and I am calling the function word count and I am passing the n. किसी को अगर font smaller लग रहा हो तो immediately I can do lot of things here. So क्या ये मेरा program ठीक है? Means I'm asking the calling procedure is correct or not. Can you please reply? I'm asking the calling procedure is correct or not. Okay, reply fast. आराम से सोच कर बताओ. ज्यादा रिप्लाई देते वक्त ये सोचा करो, ज्यादा से ज्यादा हमारा आंसर बस गलत होगा और तो कुछ नहीं होगा.
रक्षित सही है सर आई थिंक इट इज करेक्ट ओके यू थिंक इज करेक्ट बट अकॉर्डिंग टू मी इज एब्सोल्युटली नॉट करेक्ट हम लोग कितने फंक्शंस कर चुके हैं देखो जानवी आर यू थिंकिंग अबाउट इट सर कैसे होगा समझ नहीं आया फंक्शन रिटर्न कर रहा है यस सर जब भी फंक्शन रिटर्न करता है तो तुम्हें उसे रिसीव करना होता है यू आर नॉट रिसीवेबल कितनी बार बात बताई है रक्षित हाउ मेनी टाइम शुड आई एक्सप्लेन दिस थिंग फंक्शन इज रिटर्निंग द वैल्यू ना देन यू हैव टू रिसीव दैट वैल्यू अगर हम तुमको कोई चीज नहीं दे रहे हैं तो कोई प्रॉब्लम नहीं है बट अगर हम तुमको कोई चीज दे रहे हैं देन दिस इज योर ड्यूटी एंड रिस्पॉन्सिबिलिटी टू रिसीव दैट थिंग तो जे याद आया एंड प्रिंट टोटल नंबर ऑफ वर्ड्स कॉमा व्हाट जे ये काम ये तीन काम ये वाला और ये इसमें नहीं किया था क्योंकि रीजन बिकॉज दिस इज नॉन रिटर्नेबल फंक्शन Returnable function. Non-returnable. Yes, a non-returnable. और यहां पर क्यों करना पड़ रहा है बिकॉज इट इज रिटर्नेबल तो ध्यान रख yes, अगर नहीं करोगे तो रिजल्ट तुम्हारे पास रिटर्न होके नहीं आएगा एंड यू विल नॉट गेट द मार्क्स क्लियर आई एम जस्ट नाउ एग्जीक्यूटिंग नाउ विच प्रोग्राम आई हैव टू एग्जीक्यूट Let me check. My next program is wordcount.py. So just py and wordcount.py. Okay, wo actually maine I am asking likha tha na, ye sab remove karna padega. Because this is not a syntax of Python. Save. Aur yahan se to ye program hai kya? Ye kya return kar raha hai? Why you came late? सर बिकॉज मैं केमिस्ट्री कोचिंग चल रही थी सर इसलिए सर आपको मैसेज भी नहीं कर पाया सी दिस फंक्शन इज एक्सेप्टिंग वन स्ट्रिंग अंडरस्टैंड फर्स्ट पॉइंट इज अंडरस्टैंड दिस फंक्शन इज सर स्ट्रिंग एंड काउंटिंग हाउ मेनी वर्ड्स आर देयर ओके सर समझ गए नो सॉरी प्रोग्राम से समझ गए दिस फंक्शन इज एक्सेप्टिंग वन स्ट्रिंग एंड काउंटिंग हाउ मेनी वर्ड्स आर देयर एंड वर्ड्स काउंट ऑन द बेसिस ऑफ स्पेसेस If okay, there sir. are two spaces, then definitely there will be three words. Jitne space three words, okay. usse ek zyada word hota hai. Yahan par maine bataya tha in my theoretical section. This is my theoretical section. The number of words always increased one by space. Matlab jitna space hota hai, usse ek zyada word hota hai. This okay, is a sir. Do it. How many space are there? Sir, two spaces or three spaces. Isko space bolte hai. Okay, sir. तो वन स्पेस देन यस सर हियर इज वन स्पेस देन वर्ड विल बी ओके सर वर्ड विल बी टू थ्री टू टू स्पेस से एक ज्यादा स्पेस से एक ज्यादा ओके यहां पर कितने स्पेस हैं एक स्पेस एक दो स्पेस तीन स्पेस हाउ मेनी स्पेस आर देयर सर तो चार फोर वर्ड्स होंगे अगर तीन स्पेस हैं देन डेफिनेटली द वर्ड विल बी फोर ओके So what we are yes, doing sir. my function, I am just counting the number of space. Jab number of space count ho jayenge, to hum usse increase kar lenge. Kya kar lenge? Increase kar lenge. Haan sir, increase kar lenge. 1 minute please. I will show you the complete impact. Okay. Yahan par hum likh rahe hain, we all are friends. Can you please confirm? Yes, sir. Correct. Sir, How but my question was. Yes. Sir, if we count space not count karke, sir, direct word count kare, to space ke basis pe hum log word count kar rahe hain. Okay, sir. Sir, par ye kar sakte hain jo humne pucha hai aapse. Agar koi function hai string mein, then definitely we can do.
ओके सर, थैंक यू सर. ओके यस सर. अभी बहुत ज्यादा अगर हम लाइब्रेरी फंक्शंस यूज कर लेंगे तो फिर हमारे मार्क्स वीक हो जाते हैं. हमको लॉजिकल कुछ करना होता है प्रोग्राम में. वी प्रोग्रामर वांट टू सी अवर लॉजिक. अगर हम लूप्स नहीं चलाएंगे, सारा काम अगर हम लाइब्रेरी फंक्शन पर बेस कर देंगे तो हमें मार्क्स अच्छे नहीं मिलते. तो हमें कुछ ना कुछ प्रोग्रामेटिक स्टेटमेंट दिखाने होते हैं. ओके सर, बट अगर फॉर एग्जांपल सर क्वेश्चन पेपर में या जो क्वेश्चन गिवन है उसमें सर ये ना लिखा हो कि सर मतलब कि हम लोग यूज कर सकते हैं या नहीं सर, तो डायरेक्टली यूज कर लें सर. अगर उसमें कोई इंफॉर्मेशन नहीं गिवन हो कि सिर्फ एक ही मेथड से करें या फंक्शन ना लगाएं, कुछ गिवन ना हो सर, तब तो डायरेक्ट इन्फो लगा देंगे. यूज कर सकते हैं, यूज कर सकते हैं हम. ठीक है, यूज कर सकते हैं. ठीक है, लेकिन जितना हो सके लाइब्रेरी फंक्शन कम से कम यूज हो. लाइब्रेरी फंक्शन कम से कम यूज होने चाहिए. ऑलवेज यूज लेस लाइब्रेरी फंक्शंस. ओके, नाउ माय सेकंड फंक्शन इज डैट. दिस फंक्शन इज कंप्लीटेड टू ऑल ऑफ यू. नाउ माय सेकंड फंक्शन इज डैट. ओके, शुड आई एक्सप्लेन दिस लिटिल मोर or it is clear to all of you? Clear. Okay. Actually, the class will be over in 5 seconds. So it's better to join in the next slot. Okay? We have only the 5 seconds. Sir. Sir, मैंने पूरा कोड लिखा मेरा मैम सर, मैं 4 words जा रहा हूँ पर मैं अभी 1 words दिखा रहा है. Actually, एक अभी एक snapshot मुझे भेजा गया है. ठीक है रक्षित, हाँ यस, सेंड द स्क्रीनशॉट टू मी. हाँ, इसमें एक्चुअली जो प्रोग्राम है उसमें हमेशा वन आंसर आएगा. आ रहा है कि नहीं? यस सर. इसमें यहां पर तुमने ये जो तुमने दिया है आई इज इक्वल टू, उसको तुमने इस तरह से दे रखा है. मैंने कहा था इसमें गैप दे देना. डू द गैप एंड रन इट अगेन एंड टेल मी द प्रॉब्लम इज रिजॉल्व्ड और नॉट. Yes, sir. Just 1 minute. Quit fast. Yes, sir. If you face any problem during the practical, just send your program with error message. So whenever I will get the free, I will reply to you. मेरा objective है कि तुम्हारा practical hand बहुत strong हो जाए. और इस period को हमने बहुत अच्छा utilize किया है, lockdown period को. Just 1 minute, please. Okay. Done? Yes, sir. It's working. Now you are getting the output. Yes, sir. Very good. Okay. ये program क्या था? The person who joined late, जिन्हें late join करा, वो पूछ रहे हैं कि ये program क्या था? ये program ये है कि एक sentence हम user से input कराएंगे, and we have to print टोटल नंबर ऑफ कैपिटल स्मॉल एंड डिजिट्स आर देयर. मतलब कितने कैपिटल लेटर्स हैं, कितने स्मॉल लेटर्स हैं और कितनी डिजिट्स हैं, ये हमको प्रिंट करना है. क्लियर? जस्ट 1 second. इस प्रोग्राम का एक्चुअली जो नाम है वो है स्ट्रिंग डेमो. तो हमने कहा माई पासवर्ड, माई सिस्टम password is 70012. मैं अपना real password दे रहा हूं. कभी मेरे system को open करना तो कर लेना. Now you can see capital letters 8. Okay sir. Small letters 10. Number of digits are 5. Clear? Now, moving to the next question. Have you ever heard about the palindrome word? Yes, sir. Palindrome? Yes, sir. क्या होते हैं palindrome words? An example? Madam? Nitin? Yes, Kanak? Sir. Malayalam? Our mom and dad are palindrome. Huh?
Yes. This is the list of the complete palindrome. Now I'm going to check the palindrome string using the function. Very important, very, very important function. Okay? Clear? Yes, sir. Very good. Now, if somebody wants to write, you can. This is an example of palindrome actually. Example of palindrome. The word which looks same from left hand side and from right hand sides are called palindrome. Are called palindrome. Okay. एक चीज यहां पर हम क्लियर कर रहे हैं. N is equal to Oxford. N is equal to N dot upper. Do you know this function? Do you know this function? It yes, is sir. Used to convert the string into yes, upper case. Upper case, yes, yes, sir. Say yes or no? Sir. This is basically the function. This is basically the function related to the string. Okay. Similarly, n is equal to n dot lower. Lower. Okay. Lower. Yes, sir. Written the copy of the string converted to the lower case. So in function ki requirement hame pad sakti hai. जितने फंक्शन की रिक्वायरमेंट होती है हम उतने साइड में बता देते हैं. वैसे इसमें बहुत सारे और भी हैं, जैसे एल स्ट्रिप, आर स्ट्रिप, टाइटल, ओके, और भी बहुत सारे केस, कई ऐसे फंक्शंस हैं जो हम धीरे धीरे आपको बताएंगे. आई विल एक्सप्लेन स्लोली टू ऑल ऑफ यू. ओके, सो दिस इज बेसिकली द पैलिंड्रोम. हैं सर, आपने सर जैसे इस पैलिंड्रोम का सर फॉर एग्जाम्पल मान लिया, हमें एक फंक्शन बनाना है सर, तो हम लोग एक काम कर सकते हैं सर. मान लीजिए जैसे हमने ए में इसकी वैल्यू स्टोर कर ली कोई भी पैलिंड्रोम वर्ड की, ठीक सर, और सर डायरेक्ट उसको सर रिवर्स फंक्शन यूज करके रिवर्स करा दें सर, और एफ लगा के रिवर्स करेंगे सर, रिवर्स करके. यस सर, सर लेकिन हम विदाउट लाइब्रेरी फंक्शन करेंगे, विदाउट लाइब्रेरी फंक्शन. ओके सर. सर तब तो व्हाइल लूप से हो जाएगा ये. कर रहे हैं, कर रहे हैं, while loop से करेंगे. ओके, सी, तो हियर आई एम जस्ट गोइंग टू क्रिएट अ न्यू फाइल पैलिंड्रोम py. डन. ओके, यहां पर डिफाइन अ फंक्शन पैलिंड accepting one string and return true if a string is palindrome or not. Can you please confirm this will be a returnable function or non-returnable function? Returnable होगा या नॉन रिटर्नेबल होगा? सर नॉन रिटर्नेबल. सी, साफ साफ लिखा है द फंक्शन इज रिटर्निंग, फंक्शन इज रिटर्निंग ट्रू और फॉल्स. ट्रू इफ स्ट्रिंग इज पैलिंड्रोम, पैलिंड्रोम, अदरवाइज फॉल्स. तो 100% इट विल बी रिटर्नेबल. फंक्शन रिटर्न कर रहा है ना ट्रू और फॉल्स, तो फिर ये फंक्शन रिटर्न होगा. डेफ पैलन एस टी आर. ओके, डेफ पैलन एस टी आर. अब यहां पर हम एक वेरिएबल ले लेते हैं. दिस इज विच वेरिएबल इज दिस? इट्स अ ब्लैंक स्ट्रिंग वेरिएबल. इट्स अ ब्लैंक स्ट्रिंग वेरिएबल. ओके, बहुत ध्यान से देखना, बहुत ध्यान से, ठीक है. हमें स्ट्रिंग को रिवर्स करना है, तो स्ट्रिंग को रिवर्स करने के लिए ओके, हम एक लूप चला रहे हैं फॉर आई इन एस टी आर.
I in str and rev is equal to rev plus I. क्या स्ट्रिंग रिवर्स हो जाएगी? क्या स्ट्रिंग रिवर्स हो जाएगी? से यस और नो. अभी रुको रुको रुको, एक मिनट रुको. स्ट्रिंग इन रिवर्स फॉर्म, मैं इसको डिस्प्ले करके देख रहा हूं, जस्ट वन सेकेंड प्लीज. और एक स्ट्रिंग हम इनपुट कर रहे हैं, अभी हम डायरेक्टली प्रोग्राम पे नहीं आ रहे. आई एम जस्ट डूइंग सम टेस्टिंग फेस. टुडे क्लास इज वेरी इंपॉर्टेंट एक्चुअली. है पैलन एन. ओके, हमारा ये प्रोग्राम है. अभी हमने ये प्रोग्राम बनाया कि दिस प्रोग्राम इज जस्ट एक्सेप्टिंग अ स्ट्रिंग एंड प्रिंटिंग इन रिवर्स ऑर्डर. आई एम नॉट डूइंग एनीथिंग एल्स. सिर्फ हमारा ये प्रोग्राम है कि इट इज एक्सेप्टिंग अ स्ट्रिंग एंड प्रिंट इन रिवर्स ऑर्डर. फॉरगेट अबाउट द पैलिंड्रोम फॉर टाइम बीइंग. सेव ऑल. कहीं पर कोई प्रॉब्लम हो फौरन मुझे बताना. py palindrome.py एंड आई हैव गिवन अ स्ट्रिंग मैडम. ओके वन सेकेंड प्लीज. ओके, आई हैव गिवन अ स्ट्रिंग ऑक्सफोर्ड. इज इट प्रिंटिंग इन रिवर्स ऑर्डर और इन अ स्ट्रेट ऑर्डर? स्ट्रेट ऑर्डर. रिप्लाई एवरीवन. इज इट प्रिंटिंग इन रिवर्स ऑर्डर और इन अ स्ट्रेट ऑर्डर? स्ट्रेट ऑर्डर. स्ट्रेट ऑर्डर. लेकिन हमें कैसी प्रिंट करनी थी? रिवर्स. रिवर्स. बट इट्स नॉट प्रिंटिंग इन द रिवर्स ऑर्डर. देन व्हाट वी हैव टू डू, जो आप rev इज इक्वल टू rev प्लस आई कर रहे हैं. सॉरी, rev माइनस आई. नहीं नहीं, माइनस माइनस नहीं, माइनस नहीं. rev इज इक्वल टू आई प्लस rev. मैं बताऊंगा इसके बारे में. अब उल्टी हो जाएगी. मैं बताऊंगा इसके बारे में, क्योंकि बहुत कम लोग इस लॉजिक के बारे में जानते हैं. जस्ट वन मिनट, लेट मी चेक द आउटपुट, देन आई विल एक्सप्लेन. Yes or no? Yes, sir. Again, I am executing. For 1 minute, please. Information. Can you please confirm? Yes, sir. Okay, now. You are in position to understand. Core, इसको बोलते हैं core string we are doing. हम लोग core string कर रहे हैं. Okay. कोर स्ट्रिंग का मतलब होता है इसमें बहुत कम लाइब्रेरी फंक्शन यूज हो. लाइब्रेरी फंक्शन से तो सब कर ही लेंगे यार. एवरीबडी विल डू. वी विल डू विदाउट लाइब्रेरी फंक्शन. अब देखना, ध्यान से देखना, हमारे पास str में क्या है? व्हाट इज इन str? जस्ट वन सेकंड प्लीज. ये बात समझना बहुत जरूरी है यहां पे. वेरी इंपॉर्टेंट पॉइंट. व्हाट इज इन str? str is containing the string straight string variable. Hey, yes or no? Straight string. Yes, sir. And yes, rev is containing the empty string. Containing the reverse string. Huh? Yes, sir. If a straight string is equal to reverse string, then it will be palindrome. Aram se padho. Take your own time. कोई जल्दी नहीं है. We are not in hurry. आराम से पढ़ो, आराम से पढ़ो और मुझे बताओ. आराम से पढ़ो और मुझे बताओ. कुछ समझ में आया? इस स्टेटमेंट के बारे में पढ़ो. अभी प्रोग्राम भूल जाओ. str is containing the straight string. rev is containing the reverse string. If a straight string is equal to reverse string, then it will be palindrome.
यस और नो? अगर किसी, यस सर, अगर किसी, आराम से, अगर किसी पैलेंड्रोम स्ट्रिंग को रिवर्स किया जाए तो उसका रिवर्स भी वही आता है जो स्ट्रेट होता है, यानी मैडम का रिवर्स भी मैडम होगा। क्यों भैया? Say yes or no? Yes sir. Yes, yes sir. कोई प्रॉब्लम नहीं है, आई नीड अ कंप्लीट कॉन्फिडेंट क्लैरिफिकेशन, देन वी कैन मूव। तो अब देखो, अब लेट्स प्ले अ फिल इन द ब्लैंक्स। आई वांट टू क्लियर ऑल दिस रेड। हु विल टेल द एग्जैक्ट कंडीशन? सर प्लीज एक बार रिपीट कर दीजिए, हम सुन नहीं पाए। अब क्या लिखेंगे कंडीशन में? अगर स्ट्रेट स्ट्रिंग रिवर्स के बराबर है, then we can return what? True. Yes. Else we can return false. Okay, false. अब यहां देखो, यहां पर देखो, आई एम जस्ट रिमूविंग दिस लाइन बिकॉज दिस इज नॉट रिक्वायर्ड। ओके, आराम से बताओ, क्या कॉलिंग प्रोसीजर सही है? इफ कॉलिंग प्रोसीजर इज राइट? नो सर। रक्षित से यस सर। रक्षित, यस सर, कॉलिंग प्रोसीजर इज करेक्ट और रॉन्ग? नो सर। क्या गलत है इसमें? सर इसमें हम कॉल, हम इसको कॉल नहीं कर रहे हैं, मतलब उसको रिटर्नेबल फंक्शन है तो हम रिटर्न इसको नहीं कर रहे हैं अभी। कॉल नहीं कर रहे हैं, कॉल कर रहे हैं ना? सर j इज इक्वल्स टू रिसीव नहीं कर रहे हैं। यू हैव टू से दैट द फंक्शन इज रिटर्निंग वैल्यू बट यू आर नॉट रिसीविंग। तो हाउ टू रिसीव? यस सर, जस्ट टेक एनी वेरिएबल। सर ये ऐसा जरूरी नहीं है j इक्वल्स j and print j, understand? Now I am just saving, save all. Wait, अभी इसमें कुछ आपको बताना है, अभी just one minute please, let me run this code। अभी क्या है? Okay, I have given madam, what problem is coming? Sir, हम बताएंगे। Sir, sir, इसमें return तो हो रहा है सर, but ये नहीं है सर, जैसे कह सकते सर, वो बता नहीं पा रहे सर कि वो true होगा या false होगा particular string। Okay, okay. But what error is coming, man? Just to see the error is coming. अगर तुमको error देखना आ गई, तो तुम programmer बन गए। क्योंकि एरर हर आदमी नहीं देख पाता। सर कैन यू प्लीज शो द प्रोग्राम? यस यस श्योर, दिस इज द प्रोग्राम। व्हाट एरर इज कमिंग, हाउ वी रेक्टिफाइड? सर आई थिंक सो हमें दो प्रिंट स्टेटमेंट डालनी पड़ेंगी। नॉट रिक्वायर्ड, या तो स्ट्रिंग पैलेंड्रोम होगी या नहीं होगी, दोनों तो नहीं हो सकती। Yes, sir. Only the one single statement will be there. ऐसा हो सकता है कि तुम एग्जाम दो भी और ना भी दो? Not possible. कुछ चीजों के aspect single ही निकलते हैं, या तो हम winner होंगे या loser होंगे, या तो हम जाएंगे या नहीं जाएंगे, या तो हम accept करेंगे या नहीं करेंगे। Okay. See, true and false always written like that. है ना? Yes, sir. Now let me check. Done? Done?
ट्रू का मतलब है स्ट्रिंग इज पैलिंड्रोम, वन पॉइंट टू बी नोटेड इन योर कॉपी, जस्ट पॉइंट टू बी नोटेड. सर जब भी हम ट्रू और फॉल्स यूज करेंगे, ट्रू एंड फॉल्स आर द कॉन्स्टेंट वैल्यूज इन द पाइथन, इट विल बी रिटन लाइक दैट. टी शुड बी कैपिटल, एफ शुड बी कैपिटल. अगर हम इसको ऐसे कर दें, इट इज नॉट एक्सेप्टेबल. यस सर, इट इज नॉट एक्सेप्टेबल. ये हमेशा ऐसा ही एक्सेप्ट होगा. अंडरस्टैंड? अच्छा अब एक बात बताओ, अभी इसमें बहुत सारे काम करना है हमें, देयर लॉट ऑफ थिंग्स वी हैव टू डू. अब एक बार नॉन पैलिंड्रोम के लिए भी चेक कर लेते हैं ना. नॉन पैलिंड्रोम में हेलो डाल दो. ट्रू का मतलब पैलिंड्रोम, फॉल्स का मतलब, फॉल्स का मतलब पैलिंड्रोम नहीं, नॉट पैलिंड्रोम. अच्छा एक बात बताओ, बहुत ध्यान से, बहुत ध्यान से, इस केस में क्या होगा? ट्रू और फॉल्स? इंटेलिजेंट टेस्टिंग. फॉल्स. हु इज सेइंग फॉल्स? सर सर हम बोल रहे, रॉबर्ट डाउनी. सर फॉल्स. जानवी सेइंग फॉल्स. रॉबर्ट डाउनी सेइंग फॉल्स. व्हाट अबाउट रक्षित? सर फॉल्स होगा क्योंकि इसमें एक एक स्मॉल एम. यार क्या हुआ, पैलिंड्रोम तो है ना? हाँ पैलिंड्रोम तो है, उसमें कोई डाउट नहीं है. तो ट्रू आएगा या फॉल्स आएगा? माय आंसर विल बी 100% फॉल्स. माय आंसर विल बी, अभी हमने फॉल्स बोला था, आपने कंफ्यूज कर दिया. तो यू हैव टू बी कॉन्फिडेंट यार, यू मस्ट हैव द रीजन व्हाई इट इज ट्रू. चीटिंग है. आंसर विल बी फॉल्स. क्या क्यों हुआ? अब देखो ध्यान से देखना. एक एम, एक कैपिटल एम है और एक स्मॉल एम है. बता रहे हैं सर, ये आपकी स्ट्रेट स्ट्रिंग है. जब आप इसका रिवर्स करेंगे तो इसका रिवर्स आएगा एम ए डी ए कैपिटल एम. यस. अ प्रोग्रामर कोई छोटे मोटे चीज का नाम नहीं है. द प्रोग्रामर इज अ वेरी रिस्पॉन्सिबल एंड इंटेलिजेंट पर्सन इन द कॉर्पोरेट इन अ कंपनी. ठीक है, बहुत इंटेलिजेंट पर्सन का नाम है, जो एक एक चीज देखकर चलता है. एंड द पाइथन डेवलपर्स आर इन अ वेरी ह्यूज इन डिमांड. तो अब देखो ये इसके बराबर नहीं है. नहीं, दैट्स व्हाई इसने पैलिंड्रोम को रिकॉग्नाइज नहीं किया. सर हमने पहले रेक्टिफाई कर ली थी एरर. अंडरस्टैंड? तो अब हम चाहते हैं कि अगर मैडम इस प्रकार का आए तब भी वो पैलिंड्रोम दे, या अगर मैडम ऐसा आए तब भी वो पैलिंड्रोम दे. अभी इन सारे केस होगा, हाँ ऐसा तो आ जाएगा, लेकिन अभी देखो अगर हम दे दें एम ए ऐसा तो भी वो ट्रू दे, मतलब किसी भी केस में हो, तो उसके लिए वी हैव टू डू वन माइनर चेंज इन अवर प्रोग्राम. One minor change in a program. Look at my statement. Str is equal to. हम सब पूरी string lower. Str dot upper. Upper. Lower. या lower कर लो या upper कर लो. It's up to you. एक केस में कर लो. अब कौन दिक्कत नहीं. अब तुम कुछ भी टाइप कर लो. कुछ भी टाइप कर लो. क्लियर? ऑल आर ट्रू. अंडरस्टैंड? इट्स अगेन अ वेरी इंपॉर्टेंट प्रोग्राम. हम चाहते हैं ये ट्रू एंड फॉल्स से थोड़ा क्लैरिफिकेशन नहीं हो रहा है. ट्रू और फॉल्स से क्लैरिफिकेशन नहीं हो रहा है कि पैलिंड्रोम है या नहीं है. प्रॉपर लिख कर आए कि स्ट्रिंग इज पैलिंड्रोम, नो प्रॉब्लम. जस्ट टेक अ स्मॉल डिसीजन ओवर हियर. इफ J is equal to true, then print string is, sorry, palindrome. Okay, and else string is not
अंडरस्टैंड. अब आपका प्रॉपर स्टेटमेंट आएगा, स्ट्रिंग इज पैलिंड्रोम और स्ट्रिंग इज नॉट पैलिंड्रोम. ओके, हमने ट्रू और फॉल्स के बेसिस पे डिसीजन ले लिया. नाउ लेट मी चेक whether program is performing correctly or not. One second please. Okay. Correct? Yes, sir. Yes, sir. Okay. Now, before moving to the next, just I want to ask, look at the program. कहीं पर आपको कोई प्रॉब्लम लग रही हो या समझने में दिक्कत आ रही हो, कहीं पर यू जस्ट लुक एट ईच एंड एवरी पॉइंट एंड स्टेटमेंट एंड प्लीज लेट मी नो. फील फ्री टू आस्क द क्वेरी. आराम से. मेरे मैंने ट्राई कर लिया, कोई एरर नहीं आ रही सर. ओके सर, एक बार क्या वाइल से करके दिखा सकता है? वाइल से भी हो जाएगा, नो प्रॉब्लम. ठीक है, लेकिन कभी एग्जामिनेशन में वाइल और फॉर में कभी भी एग्जामिनेशन में वाइल और फॉर में आपके पास वाइल और फॉर में कभी भी आपसे नहीं कहा जाएगा. लूप्स में कभी भी आपसे नहीं कहा जाता कि आपको कौन सा लूप यूज करना. यस सर, ये तो लूप का कोई प्रॉब्लम नहीं. ठीक है, हम सर एक बार सर अपने कन्वीनियंस के लिए सोचा कि वाइल से भी सॉल्व करें. हो सकता है, नो प्रॉब्लम. वाइल के लिए आप एक काम ये कर सकते हैं कि इसकी लेंथ फाइंड आउट कर लीजिए, हम वाइल से भी करे दे रहे हैं. Okay, पहले ये देखो कि इसमें क्लियर हो गया सब. यस सर. तो yes, और जो दूसरे लोग हैं, डू यू हैव एनी प्रॉब्लम? एनी प्रॉब्लम? नो सर. नो सर. ओके गुड. अब देखो, do you know this function? Yes, sir. Yes, sir. Yes, sir. Okay, let me check. Yes, sir. Okay. Line number 8, the REV redefined before the assignment. Okay, sorry. Actually, humne REV ko define nahi kiya. Deletion mein wo chala gaya tha. Yes, sir, usko chala gaya tha wo. No problem. Done? Okay, sir. Yes, sir. This is the while implementation using the palindrome. Okay? यहाँ पर हम indexes के basis पे इसको concatenate कर रहे हैं. Indexes का basis मतलब ये होता है, जैसे कि मान लो सर, हाँ सर, वाइल के बाद वही लाइन जो समझा दीजिएगा फिर से, वाइल लूप की ये वाली. हाँ सर, ये वहां पर जो हम लोग कर रहे थे ना, आरईवी इज इक्वल टू आई प्लस आरईवी, ये उसी का ऑल्टरनेटिव है. यहाँ पर आरईवी इज इक्वल टू एस टी आर सी प्लस आरईवी, लेकिन इसकी जरूरत नहीं पड़ेगी आपको. ठीक है, जरूरत इसकी नहीं पड़ेगी क्योंकि आप इसको फॉर से करेंगे, बट इसका हम एक शॉर्ट ड्राई रन करे दे रहे हैं आपकी कन्वीनियंस के लिए. हम एक ड्राई रन करे दे रहे हैं. देखो, एस टी आर में हमारे पास है मैडम, ध्यान से देखना, थोड़ा सा टाइम लगता है ड्राई रन में. और ये जीरो है, ये वन है, ये टू है, ये थ्री है, और ये तुमने एल में लेंथ फाइंड आउट करी तो कितनी निकलेगी? फाइव. There are five characters. C की वैल्यू कितनी है? जीरो. जीरो. REV कितना है?
इसको बोला जाता है ब्लैंक स्ट्रिंग, ठीक है। टी क्या एल से छोटा है? सी तुम्हारा एल से छोटा है? सी इज स्मॉलर देन एल। आर ईवी इज इक्वल टू एस टी आर सी। तो एस टी आर सी का मतलब एस टी आर का सी, सी कितना है? जीरो। तो एस टी आर का जीरो एम, एम आर ईवी में कॉन्कैटिनेट हो जाए और आर ईवी इज ब्लैंक, तो M जब ब्लैंक के साथ कॉन्कैटिनेट होगा तो M आ जाएगा। क्या आ जाएगा? M। एंड C इज इक्वल टू C प्लस वन। C की वैल्यू कितनी हो जाएगी? वन। वन लेस देन L, वन भी अभी L से छोटा है। तो एस टी आर सी, सी कितना है? वन। तो एस टी आर वन, एस टी आर वन कितना है? A। A कॉन्कैटिनेट होगा REV के साथ। REV कितना है? M। तो ए के साथ जब एम कॉन्कैटिनेट होगा, प्लीज समझा दीजिए एक बार, समझ नहीं आ रहा है सर। ये एस टी आर सी, सी कितना है? वन। वन यहाँ देखो, सी के पहले वाला, अरे वो कवर हो जाएगा इसमें। सी कितना है? वन। एस टी आर वन, एस टी आर वन कितना है? ए कॉन्कैटिनेट होगा आरईवी के साथ। आरईवी कितना है? एम। एम तो ये हो जाएगा ए एम। क्या हो जाएगा? सिर्फ एम ही होगा, ए एम होगा? ए पहले, एम बाद में। ए पहले, अच्छा, एम बाद में। एम बाद और, में। और अगर हम लिखते हैं आर ईवी इज इक्वल टू आर ईवी प्लस एस टी आर सी, तो हो जाता ये एम ए। सर यस सर, सब वही स्ट्रिंग दिखा देता। हाँ वही स्ट्रिंग दिखा देता, करेक्ट। सी इक्वल टू सी प्लस वन, सी की वैल्यू कितनी हो जाएगी? सर टू हो जाएगी। अब सुनो, एस टी आर टू बिकॉज सी इज टू, तो str2 कितना है? d है। d, d किसके साथ कॉन्कैटिनेट होगा? rev के साथ। rev कितना है? m के साथ। am के साथ। तो ये क्या हो जाएगा? dam। dam। am। और रिवर्स? यस सर, और c plus 1, c की वैल्यू कितनी हो जाएगी? 3 होगी। 3 less than l? यस सर है। strc, c कितना है? 3। तो str का, तो a आ जाएगा फिर से। एडम, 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 एडम। सी इक्वल टू सी प्लस वन, सर फोर। फोर लेस देन एल, यस। एस टी आर का सी, सी कितना है? फोर। तो एस टी आर का फोर एम, एम, एम विल बी कॉन्कैटिनेटेड इन द आरईवी विद एड, एडम, एडम, मैडम, मैडम। इक्वल टू सी प्लस वन, सी की वैल्यू कितनी हो जाएगी? फाइव। फाइव, इट इज नॉट लेस देन एल। You can see loop is over, loop will be terminate। अब str कितना है? str है अब madam। rev कितना है? madam। both are same or not? yes, sir, same है। then return true। ये return true कहाँ जाएगा? sir user को जो input कर रहा है। ये return true कहाँ जाएगा? j। very good, this return true will be स्टोर इन जे। जे क्या? जे ट्रू के बराबर है? क्या जे ट्रू के बराबर है? स्ट्रिंग रूम विल बी प्रिंटेड ऑन स्क्रीन। थैंक्स टू ऑल ऑफ यू। ओके, थैंक यू सर। ओके, थैंक्स टू यू सर। आई एम जस्ट सर क्लोजिंग दिस सेशन, एंड इफ यू हैव एनी प्रॉब्लम यू कैन वॉच दिस लेक्चर सेवरल टाइम्स। एंड वन मोर थिंग आई वॉन्ट टू डिस्कस, after when I will start the offline classes, then I will see first of all the copy. So if you still not maintain the copy, just write all the programs in the copy. Okay, copy sir. Aapki complete okay, hona sir. Bahut zaruri hai. Theek hai? Okay, sir, ab banayenge copy aaj. One minute, just let me stop the